बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मौसम में ख़तरनाक तब्दीली और समंदरी तूफ़ान गुलाब के हवाले से बहुत बड़ी अपडेट आपके साथ शेयर करूंगा। बराए मेहरबानी वीडियो मुकम्मल देखें और ताज़ा तरीन अपडेट जानने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। नाजरीन, महकमा मौसमियात की ताज़ा तरीन मौसमी सूरत हाल के मुताबिक समुद्री तूफ़ान गुलाब बड़ी शिद्दत अख्तियार कर चुका है। आप लाइव मनाजिर यहाँ पे देख सकते हैं। ये महकमा मौसमियात का ऑफिशियल मैप है। यहाँ पे आपको समुद्री तूफ़ान की झलकियाँ दिखाई जाएंगी। नाज़रीन, खलीज बंगाल में तश्कील पाने वाले समुद्री तूफ़ान की वजह से हवाओं की रफ्तार इस वक्त 75 से 100 किलोमीटर फ़ी घंटा के हिसाब से है। समुद्री तूफ़ान गुलाब मगरिब की तरफ हरकत करता हुआ आने वाले चंद घंटों के दौरान आज शाम को भारतीय रियासत के सैली इलाके गोपालपुर से टकराएगा। नाजरीन, भारतीय महकमा मौसमियात ने इस हवाले से रेड अलर्ट भी जारी किया है कि आने वाले 24 से 48 घंटों के दौरान भोपालपुर के सैली इलाकों में तूफ़ान और ख़तरनाक मूसलाधार बारिशों से सैलाबी सूरत हाल के ख़तरात भी पैदा हो सकते हैं, जबकि शदीद तूफ़ानी हवाओं से ज़बरदस्त नुकसान का भी अंदेशा हो सकता है। समुद्री तूफ़ान गुलाब भारत के सैली इलाकों से टकराने के बाद हवा के कम दबाव की सूरत में सूबा सिंध और बलूचिस्तान के सैली इलाकों के करीब से गुजरेगा, जिसके बायस आने वाले मंगल, शाम, रात, बुध, जुमेरात और जुम्मा के रोज़ कराची समेत सूबा सिंध के सैली और ज़िली इलाकों में शदीद तूफ़ानी बारिश और मूसलाधार बारिश का इम्कान बन सकता है। नाजरीन, शायद आपने कभी इस तूफ़ान के बारे में सुना हो जिसे गुलाब तूफ़ान कहते हैं। बस दुआ करें कि अल्लाह ताला माफ़ करे और इस तूफ़ान से हम सबको बचाए रखे। आमीन सुम्मा आमीन। मिलते हैं किसी अच्छी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।